राग देश का सम्मान रखते हुए हम श्री गणेश कर रहे हैं। वीर रस में रचित देश राग में बद्ध एक देशभक्ति गीत से सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, जिसे प्रस्तुत कर रहे हैं संदीप सीवी केवीएम 1996 बैच के। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। वक्त आने पे बता दूंगी तुम्हें ये आसमां, क्या बताए हम जुनूने शौक किस मंजिल में है। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, सरफरोशी की तमन्ना। कोई उम्मीद की ना आज हमसे छूट जाए, मिलके देखा है जिन्हें वो सपने भी न रूठ जाए। हौसले वो हौसले क्या जो सितम से टूट जाए, हौसले वो हौसले क्या जो सितम से छूट जाए। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए खुशबू बन के महका करेंगे हम लहलहाती हर फसलों में, सांस बन के हम गुनगुनाएंगे आने वाली हर नस्लों में। खुशबू बन के महका करेंगे हम लहलहाती हर फसलों में, सांस बन के हम गुनगुनाएंगे आने वाली हर नस्लों में। आने वाली नस्लों सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है।
आने दो बता दूंगे तुम्हें ये आसमां क्या बताए हम